सेल राउरकेला इस्पात संयंत्र का ट्रैफिक एंड रॉ मटेरियल विभाग द्वारा रेलवे को भरा एवं खाली रेक हस्तांतरण का नया 1 दिवसीय रिकॉर्ड दर्ज। सेल राउरकेला इस्पात संयंत्र के ट्रैफिक एंड रॉ मटेरियल T&RM विभाग के कर्मचारियों के सुनियोजित समन्वय और समर्पण ने 20 फरवरी को प्रारंभ लेकर अब तक का रेलवे को हस्तांतरित किए जाने वाले खाली एवं भरा 22 रैंकों का सर्वश्रेष्ठ 1 दिवसीय रिकॉर्ड दर्ज। विशेष बात यह है कि T&RM विभाग एक नोडल एजेंसी है जो कच्चे माल की आवक और जावक गतिविधि, फ्लक्स, सिंटर, हार्डकॉक, अर्ध फिनिश्ड माल और तैयार माल के लिए जिम्मेदार है। T&RM कुछ बाहरी एजेंसियों जैसे रॉ मटेरियल डिवीजन, सेल की सहायक यूनिट, रेल मूवमेंट सेल, सेंट्रल कोक सप्लाई संगठन CCSO, रेल कॉपरेटर ग्रुप के साथ मिलकर काम करता है। यह तरल हॉट मेटल, इस्पात मेटल स्क्रैप, तरल स्लैग निपटान, रेल के माध्यम से ग्रेनुलेटेड स्लैग का निपटान और परिष्करण क्षेत्रों, NDL पाइप प्लांट, सिलिकॉन स्टील मिल, स्पेशल प्लेट प्लांट आदि को अर्ध प्रसंस्कृत सामग्री की आपूर्ति का आंतरिक गतिविधियों को करता है। हाल ही में सिंटर प्लांट्स के लिए स्टील स्लैबों का भारी बंदोबस्त किया गया है और पॉट्स को स्लैब का निर्यात किया गया। RSP ने लौ अयस्क फाइन्स को प्लेट में परिवर्तित करने का पहला प्रयास भी किया है, जिसे रेल द्वारा रॉ मटेरियल हैंडलिंग प्लांट तक पहुंचाया जाता है। आंतरिक गतिविधियों में कोक ओवन में कोक अंशों का संग्रह शामिल है, जिन्हें विभिन्न आकारों के अनुसार रहाका जाता है और आवश्यकता अनुसार RMHP के साथ साथ ब्लास्ट फर्नेस के बंकर में फीड करता है। काफी मात्रा में लाइम स्टोन के अंश भी कैल्साइनिंग प्लांट में नियमित रूप से वैगन से भेजे जाते हैं और सिंटर को सिंटर प्लांट 1 से ब्लास्ट फर्नेस की हाई लाइन बंकर तक पहुंचाया जाता है। केंद्रीय विपणन संगठन की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उत्पादन, नियोजन और नियंत्रण विभाग द्वारा नियोजित गंतव्य स्थानों के अनुसार स्टील खाली वैगनों को विभिन्न मिलों में लोड किए जाते हैं और बंडा मुंडा वैगन रेलवे के माध्यम से प्रति माह 3.0 लाख टन की नई मात्रा प्रति माह प्रेषित किया जाता है। इसके अलावा द्वितीयक उत्पादक भी ट्रैफिक द्वारा रखे गए आंतरिक वैगनों द्वारा रेल के माध्यम से विभिन्न मिलों से SSSY को जाते हैं। इस तरह के ऑपरेशन को बनाए रखने के लिए लगभग 225 किलोमीटर का रेल ट्रैक पूरे प्लांट में फैला हुआ है और इसे T&RM के विभिन्न सेक्शन परमानेंट वे इंजीनियरिंग द्वारा रख रखाव किया जाता है। T&RM विभाग का कैरिज वैगन अनुभाग 450 वैगनों के आंतरिक बेड़े को बनाए रखता है। डीजल लोको शॉप के अंतर्गत 29 डीजल लोकोमोटिव है जो सभी ट्रैफिक गतिविधियों को संभालते हैं। जुलाई 2020 के बाद से सेल इकाइयों से लौह अयस्क की बड़ी संख्या में रेलवे के EOL रेक आ रहे हैं, जिसके लिए RSP ने खुद को 25 kV के ओवरहेड ट्रैक्शन से स्वयं को समर्थक बनाया है। T&MM कर्मी समूह ने न केवल विभाग के तेजी से बदलते कार्य प्रोफाइल में खुद को ढाला है, बल्कि इस उपलब्धि को हासिल करने के लिए अन्य सभी संबंधित विभागों के साथ कुशलतापूर्वक सामंजस्य भी स्थापित किया है। इससे न केवल कंपनी के डेमोरेज चार्ज को कम किया जा सकता है, पर रेक टर्न अराउंड अवधि में भी कमी आई है, जिससे कंपनी के कोष में काफी बचत हासिल हो पाई है। राउरकेला इस्पात संयंत्र के मुख्य कार्यपालक अधिकारी श्री दीपक चटराज ने T&RM और संबंधित विभागों को इस उपलब्धि के लिए बधाई दी है और उत्कृष्टता के मार्ग पर जारी रखने का आग्रह किया है।